कश्मीर में कच्चे के इलाके से 3 मुगवी बाजियाब, 11 दीगर अफराद की बाजियाबी के लिए हिंदू बिरादरी का इंडस हाईवे पर धरना चौथे रोज भी जारी। गुज़श्ता शब बाजियाब कराए जाने वालों में मुखी जगदीश कुमार, उसका पोता जयदीप और डॉक्टर मुनीर नायद शामिल। पुलिस का कहना है दीगर मुगवियों की बाजियाबी के लिए ऑपरेशन जारी है। हुकूमत बिजली बिलों के मामले पर मालियाती इदारों से वादों पर अमल दरामद करेगी। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ की गैर मुल्की ज़राए इब्लाग के नुमाइंदगान से गुफ्तगू। कहा, एहतजाज करने वालों के जज्बात मजरूह किए बगैर मसले का कलील मुद्दती हल तलाश करेंगे। अवाम को मुतमईन करने के लिए हक़ाइक़ पर मबनी फैसला करेंगे। 2 या इससे ज़्यादा बिजली की तकसीमकार कंपनियों की फौरी निजकारी की जाएगी। मुआशी बहाली के लिए हुकूमत और फौज मिलकर काम कर रहे हैं। सऊदी अरब मशरिक़ वस्ता से 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी 2 से 5 साल में पाकिस्तान आएगी। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक और जेहलम में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। इस्लामाबाद, रावलपिंडी में बाज़ मकामात पर दरख्त गिर गए, गाड़ियों और मोटरसाइकिलों को नुकसान पहुंचा। आज़ाद कश्मीर, बाजोर, मर्दान और स्वाबी में भी बारिश। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज इस्लामाबाद, खित्ता पोठोहार, शमाल मशरक़ी पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में कहीं कहीं बारिश की तवक्को है। मुल्क के बेशतर मैदानी इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। दरिया सतलज में पानी का बहाव मामूल पर आ गया। पाकपतन और आरिफवाला की दरियाई बेल्ट में तालीमी सरगर्मियां बहाल कर दी गईं। सैलाब के बायस बंद किए गए 63 स्कूल्स खोल दिए गए। और एशिया कप में आज अफगानिस्तान और श्रीलंका आमने सामने होंगे। पहले मरहले का आखिरी मैच कज़ाफी स्टेडियम में दोपहर 2:30 बजे शुरू होगा।